अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं हमारे चैनल अभी तो कट्ठे को पड़ गए हैं और एक साथ रक्षा देखिए तो सारे ड्राइवर बहुत स्पीड चले थे पर माशाल्लाह और काफ़ी थक गए हूँ मैंने पैर रक्षा फुल है लेकिन सो ये सर सब्ज इलाका है लेकिन सो पूरा माहौल और सारी वीडियो अच्छी लगे सब्सक्राइब जरूर करें इसको।